अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखिए ये हमारे गांव का माहौल माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। आज यहाँ पर हमारे बारिश आई थी और अंधेरी भी बहुत ही तेज़ आई थी। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। ये देखें आज हमारे अंधेरी और बारिश भी बहुत आई थी। अब मैं आपको बाहर का माहौल दिखाता हूँ। ये देखें बहुत ही खूबसूरत है ये बाहर का माहौल। ये देखें माशाल्लाह बाहर का माहौल भी बहुत खूबसूरत है। अब मैं आपको दिखाता हूँ बाहर का अंदर का माहौल। ये देखें बादल बहुत ही हैं। उस साइड से देखें, वो देखें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत माहौल है। आज अंधेरी और बारिश आई थी। आज मैं अपने बाबा के साथ शॉप पे आया था और ये देखिए माशाल्लाह सुबह से लेकर अब तक बहुत ही खूबसूरत माहौल है। ये देखिए अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल है? ठीक हो? सब खैर खैरियत है? मैं थोड़ा जिहा तुहाडे नाल पंजाबी दे विच गल करना चाह रहा हूँ। आ देखो साडा बारिश तो बाद थोड़ा जा माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत मौसम हो गया वा। सानू थोड़ा जिहा कमेंट दे विच दसो कैसा मौसम आ ते साडी वीडियो कैसी लगी। शेयर करो, सब्सक्राइब करो और फॉलो करो। ये वीडियो दसियो कमेंट दे विच कैसी लगी साडी। लाइक करो, सब्सक्राइब करो और फॉलो करो सानू। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? सब ठीक है? क्या खैरियत से हैं? मुझे उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं एक रेसिपी बना रहा हूँ। ये देखें, ये आज मैं अपने मम्मा पापा के लिए एक रेसिपी बना रहा हूँ। ये देखें बहुत ही खूबसूरत है। ये देखें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? सब ठीक है? क्या खैरियत से हैं? मुझे उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं अपने मम्मा पापा के लिए एक रेसिपी बनाने लगा हूँ। ये देखें, ये हमारी रेसिपी है। ये देखें छोटे छोटे रोल हैं और ये पुड़िए हैं। तो ये देखें हम इसके अंदर अब डालेंगे। ये देखें, ये देखें, ये देखें, ये देखें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं ये देखिए बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। ये देखिए, ये देखें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। ये देखिए अब इसके अंदर मैं और भी कुछ डालूँगा। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार है ये पूड़े हैं। ये देखें बहुत ही मज़ेदार हैं। अब मैं अपने बाबा से पूछता हूँ मेरी रेसिपी कैसी बनी है। बाबा जी बताएं रेसिपी कैसी बनी है? रेसिपी माशाल्लाह बहुत अच्छी बनी है। आज हमारे बच्चों ने जो है ना हमारे लिए रेसिपी बनाई और मज़ा आ गया खाने में। आज जुमा था, छुट्टी थी, तो इस वजह से बच्चों ने जो है ना बड़ा अच्छा माहौल बनाया हुआ था, तो आज मज़ा आ गया खाने में। अब मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और